बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ दोस्तों और मोहतरम होम्योपैथिक डॉक्टर साहिबान, डॉक्टर जाफ़र मंज आपकी खिदमत में हाज़िर है। और आज मैं होम्योपैथिक मेडिसिन की बजाय, किसी एक मेडिसिन की बजाय आपको काली खांसी में इस्तेमाल होने वाला एक कॉम्बिनेशन बताऊंगा जो अच्छे रिज़ल्ट्स देता है और उसे कामयाबी से इस्तेमाल किया जा सकता है। आपको पता है कि काली खांसी बहुत ही तकलीफ़ दह खांसी है और ये ज़्यादातर बच्चों में पाई जाती है, लेकिन बड़े भी इसका शिकार होते हैं और एक तकलीफ़ दह एक बीमारी से गुज़रते हैं। तो इसमें एक कॉम्बिनेशन जो है ये अच्छे रिज़ल्ट देता है, उसके बारे में मैं आज बात करूँगा। इस कॉम्बिनेशन में सबसे पहले ड्रोसेरा, दूसरे नंबर पे ब्रायोनिया अल्बा और तीसरे नंबर पे मीफाइटस। इन तीन दवाइयों को 3x पोटेंसी में लें और इन्हें बेशक आप मिक्स कर लें या इनको आप टैबलेट्स पे डाल लें और इनको दिन में 4 बार इस्तेमाल करें। अगर ये लिक्विड फॉर्म में हैं, क्योंकि 3x में लेनी है, तो आप इनके तीनों को मिक्स कर लें और 10-10 कतरे सुबह दोपहर शाम। अगर बच्चा 12 साल से ज़्यादा है या बड़ा है तो 10-10 कतरे दिन में 4 बार इस्तेमाल करें, और अगर बच्चा छोटा है तो इसके 5-5 कतरे दिन में 4 बार इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह चंद खुराकों के बाद ही वाज़े फ़र्क पड़ जाएगा और आहिस्ता आहिस्ता इस तकलीफ़ से जान छूट जाएगी। इसके अलावा काली खांसी के लिए एक और कॉम्बिनेशन भी है जिसे इस्तेमाल किया जा सकता है। इन दोनों में से एक कॉम्बिनेशन को आपने इस्तेमाल करना है। उसमें कोरेलियम और एंटीमोनियम टार्ट, इसे आपने 6x पोटेंसी में लेना है। दोनों को बेशक मिक्स कर लें या अलग-अलग से इस्तेमाल कर लें, और इसको आपने दिन में 4 बार इस्तेमाल करना है। इसी तरह इसके भी बड़ों के लिए 10 कतरे और बच्चों के लिए 5 कतरे सुबह दोपहर शाम थोड़े से पानी में डाल के इस्तेमाल करने हैं। इंशाल्लाह इसकी भी चंद खुराकों में ही वाज़े फ़र्क महसूस होना शुरू हो जाएगा और कुछ दिन इस्तेमाल करने के बाद काली खांसी से जान छूट जाएगी। तो दोस्तों, ये तो थी काली खांसी की एक मुजर्रब दवा जो मेरी तरह सीखने सिखाने के अमल से गुज़रने वाले होम्योपैथ्स हैं। जहाँ पे हमें अलामात नहीं मिल रही या हम कोई एक दवाई की तरफ नहीं जा रहे, तो इस कॉम्बिनेशन को यूज़ करके हम रिज़ल्ट ले सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये होम्योपैथिक टिप अच्छी लगेगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो, और जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा और अपना ताल्लुक़ पक्का कर लें। बेल आइकन को जेंटल टच ज़रूर दें ताकि मेरी तमाम वीडियोस आपके मोबाइल या लैपटॉप स्क्रीन तक पहुंचती रहें। अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट में वीडियोस शेयर ज़रूर किया कीजिए ताकि होम्योपैथिक मेडिसिन जो किसी भी किस्म का साइड इफ़ेक्ट नहीं रखती, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसकी अवेयरनेस पहुँचे, इसकी मालूमात पहुँचे और लोग इस शाफ़ी तरीक़ा इलाज की तरफ आएँ। इसी के साथ डॉक्टर जाफ़र मंज को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।